असल वरम्हि वरक कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे मैं हूं आपकी मेज़बान तबीबा निदा साबिर फ्राम लाहौर वीडियो की जानब आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल का नेम है सिंपल औरगेनोपैथी और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को मेरी नई से नई आने वाली वीडियोज़ मिलती रहें और आप लोग इनसे फ़ायदा उठाते रहें तो नाजरीने का राम आज हम लोग जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं वो बहुत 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 ही अहम तरीन मौजू है ठीक है अगर मैं कहूँ तो तकरीबन यानी ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें मर्द हजरात तो कम मुबला होते हैं लेकिन खातान जो है वो हर दस में से छः सात खातन जो हैं वो इस प्रॉब्लम की शिकार आप लोगों को नज़र आएँगी हमारे मतब के ऊपर भी डेली बेसिस पर ऐसे रोज़ाना कई कई लोग आते हैं सिर्फ यंग खीन ही नहीं बल्कि अब तो आठ नौ साल तक की उम्र की बच्चियाँ भी इस प्रॉब्लम के अंदर गिरफ़्तार नज़र आती हैं तो नाजरीन आज हम लोग बात करेंगे थायरॉयड के प्रॉब्लम के ऊपर थायरॉइड जो है ये आ, क्या होता है ये कितने टाइप्स का हो सकता है इसकी वजह से क्या क्या कॉम्प्लिकेशन्स जो हैं वो आप लोगों को फ़ेस करनी पड़ सकती हैं उसके लिए आप लोगों को किन किन प्रिकॉशन्स परमल करना चाहिए क्या क्या एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए और क्या गज़ाएँ इस्तेमाल करनी चाहिए तो वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा मेरे साथ रहिएगा ठीक है जी मुख्तसर मैं यहाँ पर रोशनी डालूँगी सबसे पहले कि थायराइड जो है वो असल में होता क्या है हम अपनी तिबी ज़ुबान के अंदर एक वदूद का नाम लेते हैं जिसको दरकिया बोला जाता है ये हदूद जो है या जिसको हम अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर थायरॉयड ग्लैंड बोलते हैं जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर ग्लैंड्स का एक पूरा जो है वो यानी एंडोक्राइन सिस्टम है एक तमाम तर उदूज में अपना अपना काम सर अंजाम दे रहे हैं तो एक नहायत ही अहम उदूद जो उन है जिसको हम गद्दा दर किया है थायरॉयड ग्लैंड बोलते हैं जो कि बिल्कुल एक बटरफ्लाई शेप का होता है और हमारी हलक में हमारी गर्दन में इस मुकाम के ऊपर जो होता है वो वाक्य होता है बहुत से अहम अफाल ये हमारी बॉडी के अंदर जो है वो सरंजाम दे रहा होता है बहुत से हार्मोन्स जो है ये प्रोड्यूस करता है कुछ हार्मोन्स इसकी प्रोडक्शन होती है कुछ पिचुट्री ग्लैंड जो होता है वो प्रोड्यूस करता है तो जो कि मेंस इसके हार्मोन है टी थ्री टी फोर हैं और पिचुट्री ग्लैंड से जो एक हार्मोन रिलीज़ होता है जिसको टी एस एच हम लोग बोलते हैं तो ये इंतहाई अहम हारमोन्स हैं जो कि हमारी डेली रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर हमारी मुख्तलिफ़ जो एक्टिविटीज़ हैं हमारा खाना पीना है और हमारा मेटाबॉलिज्म है इस सब को ये कंट्रोल करता है हमारी पर्सनल लाइफ है सब के ऊपर इसका इम्पेक्ट जो है वो पड़ता है ठीक है जी तो ये एक मुख्तसर सी मैंने बात बताई आप लोगों को अब होता क्या है कि जिंदगी के मुख्तलिफ्वार के अंदर यानी बचपन के अंदर इनकी रेशो क्या होती है अडल्ट एज के अंदर क्या होती है मेल्स फीमेल्स में डिफरेंट होती है तो जिस वक़्त हमारे जिसम के अंदर कोई बिगाड़ आना शुरू होता है और थायरॉयड लैंड अपने वर्क को ठीक तरीके से सरंजाम नहीं दे रहा होता और ये अपने वर्क को जो है वो प्रॉपर तरीके से सरंजाम नहीं दे पा रहा होता तो टू टाइप्स की कैटेगरीज़ जो होती हैं वो यहाँ पर बन जाती हैं एक को हम लोग बोलते हैं जी हाइपर और दूसरे को हम लोग बोलते हैं हाइपोथायरॉडिज़म होता क्या है कि जिस वक़्त हमारा थायराइड ग्लैंड होता है वो ओवर एक्टिव हो जाता है ये अपने काम को ज़रूरत से ज़्यादा सर अंजाम देने लग जाता है ठीक है इतना ओवर वर्क करने लग जाता है तो जिसकी वजह से क्या होने लगता है कि जो हमारा टी थ्री और टी फोर का लेवल होता है ये अप होना शुरू हो जाता है ये हाई होना शुरू हो जाता है और दूसरी तरफ टी एस एच है ये इसकी रेशो कम होना शुरू हो जाती है Uh, कुछ पेशेंट के अंदर जीरो पॉइंट जीरो समथिंग तक की रेशो भी जो होती है वो देखने में सामने आती है अब यहाँ पर ऐसी क्या पाई जाती हैं जिससे पेशेंट को पता चलता है कि वो थायरॉयड का पेशेंट जो है वो बन चुका है तो यहाँ पर अगर मैं ये कहूँ कि जो मेल हजरात होते हैं वो अमूमन थायराइड के मर्ज़ के अंदर कम मुबला होते हैं लेकिन फीमेल्स जो हैं वो इसके अंदर ज़्यादा मुबतला होती हैं वजह क्या है औरतों का मिजाज अगर हम कानून मुफरत आजा की रोशनी के अंदर भी देखें तो औरतों का मिजाज जो सा होता है वो गुद्दी मिजाज होता है और औरतों की बन नस्बत मर्द जो उनसे होते हैं वो उजलाती मिजाज के हामिल होते हैं तो हर कोई अपने मिजाज में ही रहे ठीक चलता है जब इनके मिजाज में बिगाड़ आना शुरू होता है जिसकी वजह से तमाम तरफ प्रॉब्लम्स का जो है वो इब्तदा होनी शुरू हो जाती है ठीक है जी तो अब हाइपर थाइरॉइड के अंदर जो अलामतें सामने आती हैं उसके अंदर क्योंकि होता क्या है ये ओवर एक्टिव वर्क करता है तो हमारा मेटाबॉलिज्म भी जो होता है वो तेज़ हो जाता है ठीक है टेस्ट रिपोर्ट करवाने पर टी थ्री टी फोर जो होंगे वो क्या होते हैं हाई होते हैं और TSH एस एच होता है वो लो होना शुरू हो जाता है अब मरीज़ जो उनसे होता है उसका जिसम दिन ब दिन कमज़ोर होना शुरू हो जाता है वेट उसका कम होता जाता है जिसम की रंगत भी स्या होनी शुरू हो जाती है इसके अलावा अगर मर्दज रात इसके अंदर मुबला होते हैं और वो अपनी तहरीक के अंदर सही नहीं रहेंगे तो अमूमन नामी का शिकार जो हैं वह होने लग जाते हैं फीमेल्स के अंदर जो ख़ुन के अमराज हैं उसके अंदर उनको मैंस्ट्रल प्रॉब्लम्स इसके अलावा जो हैं वो चेहरे के ऊपर बालों का आना सर के बालों का जो है वो गिर जाना या बाल जो होते हैं वो तेज़ी के साथ झड़ने शुरू हो जाते हैं और जिसम के अंदर जो है एक घबराहट एक बेचैनी की कैफियत होती है और ग़ुस्सा चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा होता है हार्ट पल्पिटेशन अगर हम देखें तो अगर नॉर्मली वो सेवनटी टू सेवेंटी थ्री होती है तो ऐसे पेशेंट की नाइन्टी नाइन्टी प्लस हंड्रेड प्लस तक की तरफ भी जो है वो ऐसी ख़ुत की या ऐसे लोगों की हार्ट रेट जो होती है वो इतनी चल रही होती है ठीक है इसके अलावा जिसम के अंदर लर्जा यानी अगर काम करती हैं तो वह राशा टाइप की कंडीशन होती है हाथ पाँव जो होते हैं उजलात उसके वो कांपना शुरू हो जाते हैं वेट जो सा होता है वो कम होता जाता है भूख बहुत ज़्यादा लगती है गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है पसीना जो होता है वो बहुत ज़्यादा आता है, है, है तो ये इसकी कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की आगे चलकर फिर जो होती हैं वो औरतों को अपने खास आयाम के अंदर प्रॉब्लम और अपनी मैरिड लाइफ के अंदर जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है बहुत से हार्मोन्स जब ये डिस्टर्ब होते हैं तो अदर हार्मोन्स भी जो होते हैं वो डिसबैलेंस होना शुरू हो जाते हैं ठीक है जी तो पहले हम हाइपर हाइपरथायरॉइड को ही जो है उसका ट्रीटमेंट यहाँ पर बताती हूँ अगर आप लोग डॉक्टर का ट्रीटमेंट करें या कुछ भी करें यहाँ पर मैं आप लोगों को क़ानून मुफरत अज़ा की रोशनी के अंदर जो है वो क्लियर करूँगी कि इसके अंदर होता क्या है एक हरारत जो सी होती है जिसम के अंदर ग़ैर तबई दुखानी हरारत जो सी होती है वो बढ़ी हुई होती है गदूद के अंदर तहरीक होती है आसाब तस्किन की हालत में होते हैं और हमारे उजलात तहलील होना शुरू हो जाते हैं इसीलिए आपने देखा है कि जो पेशेंट होगा वो बिल्कुल तहलील अजलात का पेशेंट होगा उसकेज़लात बिल्कुल जो होंगे वो ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं वो इतना कमज़ोर हो जाता है आंखें उसकी प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाती हैं फेस पर उसकी आंखें ही आंखें जो होंगी वो नज़र आती हैं तो ये इसकी तहरीक होती है अब यहाँ पर कुछ पेशेंट को देखें ये टॉपिक तो अलहदुल्ल ऐसा है कि इसके ऊपर जितनी बात करें कम है अब बहुत ज़्यादा इसके बारे में अवेयरनेस की ज़रूरत है क्योंकि हर दूसरी तीसरी खातून जो है वो इसके अंदर मुबतला नज़र आ रही है लेकिन मैं अपने टॉपिक को यहाँ पर सिमेटते हुए आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे भी गाइड करूँगी के होता क्या है कि इसी ग्लैंड के अंदर सम टाइम सम्यूल्स बनती हैं उसकी डिफ़रेंट कैटेगरीज़ हैं कुछ लोगों को वो गिल्लर टाइप जो होता है वो बनने लग जाता है जिसको हम लोग गैटर जो है वो बोलते हैं गौत्र उसको बोलते हैं फिर उसके अंदर कुछ जो होते हैं वो ऐसे होते हैं जिसके अंदर जो होती है वो स्वेलिंग बहुत ज़्यादा शदीद होती है और कुछ जो होते हैं वो जड़ों वाले होते हैं कुछ बग़ैर जड़ों के होते हैं डॉक्टर बताते हैं जी इसका आप लोग ऑपरेट करवा दीजिए और फिर जो आता है ये सारी सिचुएशन सामने होती है तो बैरूनी इस्तेमाल के लिए यहाँ पर हाइपर थारॉयड के वो लोग जो कि गले के अंदर जिनको स्वेलिंग हो चुकी है जिनको गिलड़ का प्रॉब्लम है तो वो इस बैरूनी इस्तेमाल के लिए यहाँ पर मैं बताऊँगी कि आप लोग अजवाइन का ऑयल जो है वो इस्तेमाल करें पेशेंट के गले पर अगर बच्चों को ये प्रॉब्लम है बड़ों को ये मसला है तो अजवाइन का ऑयल बनाकर उसका जो है वो सुबह शाम बैरूनी तौर पर गले के ऊपर अच्छे तरीके से उसका मसाज करवाना है ठीक है जी और खाने के लिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि करना क्या है आपने मरीज़ को उसके लिए जो नुस्खा होगा आ, कुस्ते बाहरी जोन से ठीक है आ, एक बहुत बेस्ट हर्ब है इस प्रॉब्लम के लिए हदीस नबी अलैहि वसल्लम में तिब नबी अलैहि वसल्लम में इसकी बहुत ज़्यादा अफादियत जो है वो बताई गई है कि तदा वही तुम बिहिल हिजामा बाहरी ठीक है कि बेहतरीन इलाज जो कि तुम करते हो वो पछने लगवाना वो कपिंग करवाना और कुस्ते बाहरी है ठीक है तो यहाँ पर आप लोग कुस्ते बाहरी जो है वो उसका इस्तेमाल करेंगे उसमें यह है कि उसकी मक़दार इस तरह से आप लोग कर लीजिए कि कुस्ते बाहरी जौन सी है वो आपने तकरीबन 80 ग्राम लेनी है 20 ग्राम इसके अंदर आप लोग काली मिर्च जो है वो शामिल करेंगे ठीक है ये 100 ग्राम का आपके पास सफूफ तैयार हो जाएगा आपने अच्छे वाला प्योर बेरी का शहद लेना है उसके अंदर इसकी माजून बना लीजिए ये आप मरीज़ को इस्तेमाल करवाइए इसके साथ साथ इम्यूनिटी को बेहतरीन बनाने के लिए ये करेंगे कि आप जो है वो बादाम और मुनक्का इसका इस्तेमाल करेंगे तो जो मुनक्का है वो तकरीबन तक आपने इस्तेमाल करना है आ, मुनक्का होगा जी आपने सात दाने और चौदह दाने जोन से हैं वो आपने बादाम के इस्तेमाल करने हैं ठीक है ठीके? और इसमें क्या है कि इसको आप सुबह शाम इस्तेमाल करेंगे ठीक है जी मुनक्का बादाम आप लोग इस्तेमाल करेंगे इससे इन जितना भी एंडोक्राइन का सिस्टम है ये ज़बरदस्त किस्म का बहा, बहाल हो जाएगा हरारत गरीजी भी पैदा होगी रतुबत गरीजी भी पैदा होगी ग्लैंड अपने वर्क को प्रॉपर तरीके से सर अंजाम देने लग जाएंगे उम्मीद करती हूँ कि इन जब आप लोग इस तरीके पर इलाज करेंगे आपके पेशेंट क्योर भी होंगे बहुत सी बुक्स के अंदर बहुत कुछ रीड किया मुख्तफ अ तब कराम ने मुख्तिफ हुकमत ने अपने अपने जो है वो तजर्बे के मुताबिक इनकी मुख्त तारीक जो है वो उनको मैंशन किया उनको ज़ाहिर किया है आप इस तरीके पर इनशाला इलाज करें आपके मरीज सेहतियाब होंगे इन शाला इन इन्शा...